खांसी या कॉफ. Coughing or cough is a very, very common symptom for which patients come to the doctor. Cough is a protective human reflex. यानी कि अगर गले में या छाती में या लंग्स में कोई म्यूकस फंस जाता है, कोई फॉरेन बॉडी फंस जाती है, कोई चीज़ अटक जाती है, तो उसको निकालने की कोशिश में शरीर खांसी करता है. ज़्यादातर खांसी एक इनवॉलंटरी रिफ्लेक्स है, लेकिन इसको हम वॉलंटरीली भी कर सकते हैं. खांसी किस चीज़ से होती है और खांसी के लिए हमको क्या करना चाहिए, ये हम इस वीडियो में जानते हैं. कॉफ इज ऑफ टू टाइप्स, प्रोडक्टिव एंड नॉन प्रोडक्टिव. प्रोडक्टिव कॉफ वो होती है जिसमें बलगम, म्यूकस, फ्लेम, कभी कभी प्यूरुलेंट मटेरियल ये सब निकलता है. और नॉन प्रोडक्टिव बिल्कुल ड्राई कॉफ होती है जिसमें बिल्कुल म्यूकस नहीं है और कोई फ्लेम नहीं है. खांसी को हम ड्यूरेशन में भी बांट सकते हैं, जैसे कि अक्यूट कॉफ जो 3 हफ्ते तक रहती है, सब अक्यूट कॉफ जो 3-4 हफ्ते से लेकर 8 हफ्ते तक रहती है, और क्रॉनिक कॉफ जो 8 हफ्ते से ज़्यादा लास्ट करती है. अक्यूट कॉफ यूजुअली नॉर्मल अक्यूट अपर रेस्पिरेटरी या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस की वजह से होती है और ट्रीटमेंट पे या कभी कभी अपने आप ठीक हो जाती है. सब अक्यूट कॉफ नॉर्मली इज अ सीक्वल टू अक्यूट इन्फेक्शन. जब लंग की इन्फ्लेमेशन पूरी तरह से नहीं जाती तो कुछ टाइम तक और शरीर खांसता है. और क्रॉनिक कॉफ इज यूजुअली रिलेटेड टू क्रॉनिक प्रॉब्लम्स, यूजुअली क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज या और कोई छाती की बीमारी है जिसकी वजह से आपको बार बार खांसी आती है. फिर से ध्यान रहे, खांसी एक बीमारी नहीं है, एक सिम्टम है. एंड कॉफ इज अ प्रोटेक्टिव ह्यूमन रिफ्लेक्स जिससे हम गले या लंग्स से म्यूकस को एक्सपेल करते हैं. खांसी के कारण क्या है? फ्रॉम सिंपल एलर्जीज टू सोर थ्रोट एंड थ्रोट इन्फेक्शंस टू लंग प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू आइदर एलर्जीज, ब्रोंकियल एस्थमा, न्यूमोनाइटिस, इन सब वजहों से हमको खांसी आती है. नोज से पोस्ट नेजल ड्रिप है तो उससे भी खांसी आएगी. गला अगर खराब है, क्रॉनिक फेरेंजाइटिस है, तो उससे हमको खांसी आएगी. अगर हमारे लंग में एलर्जी की वजह से म्यूकस सिक्रीशन बढ़ गई है, या एस्थमा की वजह से ब्रोंकोस्पैज्म हो रही है, या इन्फेक्शन की वजह से लंग्स में प्यूरुलेंट मटेरियल जम रहा है, तो हमको खांसी आएगी. कॉफ शुड बी ट्रीटेड एज अ सिम्टम ऑफ अ डिजीज, एंड फॉर सिंपल कॉफ खाली हमको सिम्टोमेटिक रिलीफ करना है. सिम्टोमेटिक रिलीफ और घरेलू नुस्खे काफी हद तक खांसी के लिए काम करते हैं. खांसी अगर प्रोलॉन्ग होती है तो हमको कुछ टेस्ट कराने पड़ते हैं. नंबर 1 आर ब्लड टेस्ट टू फाइंड आउट अबाउट इन्फेक्शंस, ESR पता करने के लिए कि आपको ट्यूबरक्लोसिस है या और कोई मेडिकल प्रॉब्लम है कि नहीं. छाती का एक्सरे, अगर आपकी खांसी 3 या 4 हफ्ते से ज़्यादा है तो एक एक्सरे कराना ज़रूरी होता है पता करने के लिए कि कोई ऐसी बीमारी तो नहीं है लंग्स में जिसका हमें कुछ और इलाज करना पड़े. पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट करते हैं हम. पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट से हमको लंग्स के फंक्शन के बारे में पता चलता है कि कहीं ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन है या किस तरह की दिक्कत लंग्स में आ रही है. अगर इन सब चीज़ों से पता ना चला तो कभी कभी CT स्कैन कर सकते हैं चेस्ट का. और प्रोडक्टिव कॉफ के लिए हम जो स्पूटम निकलता है, यूजुअली अर्ली मॉर्निंग स्पूटम, हम उसको पस एनालिसिस और कल्चर के लिए भेज सकते हैं पता करने के लिए किस तरह का कीटाणु है. खांसी की ट्रीटमेंट के लिए घरेलू नुस्खे हैं. सबसे पहले हाइड्रेट रहना, दूसरा पानी में या वार्म वाटर में थोड़ा हनी मिक्स करके पी लेना, कमरे को ह्यूमिडिफाई करना, हॉट शावर लेना. इन सब चीज़ों से थोड़ी स्टीम बनती है, ह्यूमिडिटी बढ़ती है और लंग्स में जो प्रेशर है, लंग्स में जो ड्राइनेस है वो कम होती है. सिक्रीशंस जो आपको तंग कर रही हैं वो लिक्विफाई हो जाती हैं और शरीर को थोड़ा आराम मिलता है. ओवर द काउंटर कॉफ मेडिकेशन अवेलेबल हैं, ये ज़्यादातर सेफ रहती हैं. ध्यान रहे, 6 साल से कम बच्चों को कॉफ मेडिकेशन नहीं देनी चाहिए या खाली मेडिकल सुपरविजन में देनी चाहिए. बाकी कॉफ मिक्सचर के लिए जब आप जाएं और अगर आपको सिंपल एलर्जी वाली खांसी है, सिंपल एंटी एलर्जिक कॉफ सिरप लें. उसमें ब्रोंकोडायलेटर्स या बाकी के जो सब्सटेंसेस आते हैं कॉफ सिरप्स में वो ना लें. सो यू हैव टू आस्क फॉर अ नॉर्मल एंटी एलर्जिक
कॉफ सिरप, जिससे आपकी खांसी ठीक हो जाए और सिंपल दवाई से आप ठीक हो जाएं। अगर खांसी ज़्यादा प्रोलॉन्ग रहती है तो हमको सीरियस बीमारियों के बारे में सोचना पड़ता है, जैसे कि खासकर ट्यूबरकुलोसिस और कैंसर। पर्टिकुलरली अगर आप स्मोकर हैं तो हमको इसके बारे में ध्यान रखना है कि आपकी खांसी को हम अच्छी तरह से जांच करें और पता करें क्यों आपको खांसी हो रही है। प्रोलॉन्ग खांसी के साथ अगर हमारा एपेटाइट कम हो गया है और वजन कम हो गया है और इवनिंग राइज ऑफ टेम्परेचर है, ये कॉमन फीचर्स हैं ट्यूबरकुलोसिस के। इसका हमने ध्यान रखना है और जल्द से जल्द डॉक्टर को दिखाना है ताकि हम डायग्नोज हो पाएं और ट्रीटमेंट शुरू हो। रिमेंबर, कॉफ इज अ प्रोटेक्टिव ह्यूमन रिफ्लेक्स और सिंपल खांसी के लिए घर में बैठे बैठे एंटीबायोटिक खुद ना लें। अगर आपकी खांसी 2-3 हफ्ते से ज़्यादा लास्ट करती है, उसके साथ आपको और सिम्टम है, खासकर सांस फूलना, स्पूटम में ब्लड आना, वज़न कम होना, एपेटाइट का लॉस होना, प्रोलॉन्ग फीवर, इन सब चीज़ों के साथ अगर आपको खांसी है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें, उनको दिखाएं और डायग्नोज करवाएं खांसी क्यों हो रही है, ताकि आपका सही इलाज शुरू हो सके। खांसी के लिए अपने आप एंटीबायोटिक नहीं शुरू करना और खांसी के लिए खुद इनहेलर्स या पफ या जो पंप होते हैं ये नहीं लेने। ये बड़ी स्पेसिफिक इंडिकेशंस में होते हैं, बिना मेडिकल सुपरविजन के इनको मत शुरू कीजिए।